आज मैं टाइपिंग स्पीड टेस्ट आज मैं इसलिए नहीं देना चाहती हूँ कि मैं 3 दिन से टाइपिंग टेस्ट दे रही हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे थोड़ा सा ब्रेक लेना है अभी। ब्रेक मतलब 20 दिन के लिए नहीं, मुझे ब्रेक लेना है बस 1 दिन के लिए, सो डैट मैं जो भी मिस्टेक की हूँ, मेरे में क्या गलती हो रही है, क्या उसको रेक्टिफाई करना है, कैसे करना है, वो आज मैं नोट डाउन करूँगी। तो आज सिर्फ़ और सिर्फ मैं नोट डाउन करूँगी, अपनी चीज़ों को समझूँगी कि गलती कहाँ हो रही है, क्या इम्प्रूवमेंट करना है। और ठान लिया है मैंने कि हार तो नहीं मानूँगी, छोटा ही स्टेप लूँगी, लेकिन एक दिन कामयाबी की कदम चूमूँगी ज़रूर। कोई सोशल मीडिया नहीं, कोई इंस्टाग्राम नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ मेहनत। और ये मैं रील और वीडियो इसलिए बना रही हूँ ताकि हर एक हाउसवाइफ, हर एक इंसान जो थक चुका है कि हमसे नहीं होगा, मैं उसे थकने नहीं देना चाहती हूँ। इसलिए मैं ये वीडियो की शुरुआत की हूँ कि जब जब मैं कर सकती हूँ। यार मेरे मैथ्स में 33 आते थे, मेरे मार्क्स बहुत ही पुअर थे, बहुत ही गंदे हैं, और आज मैं फिर से स्टार्ट ले रही हूँ, एक नई लाइफ को स्टार्ट दे रही हूँ। यहाँ से ही दूँगी अपनी लाइफ को स्टार्ट। मैं सब कुछ संभाल लूँगी, घर परिवार संभालते हुए भी मैं अपना करियर संभालूँगी और एक दिन बुलंदी पे ज़रूर पहुँचूँगी। ये मेरा प्रण है। आप लोग भी मेहनत कीजिए, आप लोग भी सक्सेसफुल होंगे।